अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, यूनिक वर्ल्ड की इस वीडियो में आज हम आपके लिए लाए हैं एक पतीरा क्रॉस हैदराबादी फ़ीमेल, जो कि माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी में अवेलेबल फॉर सेल है। और अभी भाई ये हार्डी गोट फार्म के ओनर है और इनके पास में जो है माशाल्लाह एक ज़बरदस्त क्वालिटी में एक फ़ीमेल जो कि लोडेड है और अदंत एज पर है और माशाल्लाह बहुत ही अच्छी लेंथ और हाइट में हैदराबादी क्रॉस फ़ीमेल है ये। मुंडी फीमेल है। जिस किसी भाई को ख़रीदना है वो पर्सनली इन्हें कांटेक्ट करे। अभी जो है ये 4 महीने की लोडेड है और इंशाल्लाह जल्द ही जो है ये जनेगी। तो जो कोई भाई हमारे ख़रीदने में इंटरेस्ट रखते हैं वो रवि भाई को डायरेक्टली कांटेक्ट करें। इनका नंबर स्क्रीन पर मेंशन किया हुआ है। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।